इस पे जंगल पे जा कर के देखने गए थे हम। देखने नहीं, ये देखने की विषय वस्तु तो है ही नहीं, ये फील करने की है। बोला ना गाने में कि सिर्फ एहसास से रूह से महसूस करो। क्या है वो? यही है वो, सिर्फ एहसास है। ये जंगल जो है एक एहसास है, उसे रूह से महसूस करो। आप कभी कभी किसी प्रॉब्लम में हो, यू जस्ट गो एंड एम्ब्रेस द ट्री। आप कॉन्शियसली करके देखिए, मैंने किया है। यू हग द ट्री एंड यू विल फील कि आपके बीच में संवाद हो रहा है।